नमस्कार, मैं शशांक। स्वागत है आपका डीएचएन न्यूज में। बढ़ते हैं खबरों की ओर। जबलपुर में हुई कोरोना संदिग्ध की मौत। मरीज को सर्दी खांसी के लक्षण थे। हालांकि अभी मृतक का सैंपल कोरोना टेस्ट के लिए भेजा गया है। अभी रिपोर्ट आना बाकी है। बता दें कि जबलपुर में अब तक 8,500 लोगों को होम क्वारंटाइन किया गया है। कलेक्टर ने होम क्वारंटाइन होने वाले लोगों पर विशेष नज़र रखने के निर्देश जारी किए हैं। पाबंदी के बाद भी क्वारंटाइन लोगों के घर से बाहर निकलने की शिकायतें मिलती हैं। आपको बता दें कि अब तक जिले में कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या 20 है।